जयपुर में सुबह सुबह तेज भूकंप के झटके महसूस हुए। लोग उस वक्त जाग उठे जब तेज भूकंप के झटकों के साथ में विस्फोटक आवाज हुई। इसके बाद काफी सारे लोग बिल्डिंगों से और घरों से बाहर निकल आए। ये झटके तकरीबन 3 से 4 बार महसूस हुए। भूकंप आया, मैं सोया हुआ था तो इतना जोर का टट ऐसे कांपना लग गया। तो नेशनल सेंटर फॉर सिस्मोलॉजी के अनुसार भूकंप का केंद्र जयपुर था। भूकंप की तीव्रता 4.4 थी। पहला झटका 4:09 पर आया था। भूकंप के झटकों के बाद लोगों में काफी डर का माहौल रहा। लोग